तो गाइस हम लोग आए थोड़ा आईबीएम में घूमने। अच्छा। तो अभी हम लोग बैग उठा के जाएंगे घूमने और थोड़ा आवाज़ लगाएंगे गाइस। तो देखिए कैसे हम लोग आवाज़ लगाते हैं, तो आप लोग वीडियो में बने रहे गाइस। अभी मजा आएगा ना। प्रेशर कुकर, गैस चूल्हा, राइस कुकर, बॉयलर, मिक्सी बन। हाय हाय, इतना सुकून। यही है हम लोग का ज़िंदगी। इसी तरह हम लोग चिल्लाते हैं और काम मांगते हैं और घर घर घूमना पड़ता है। कैसे लोग समझता है क्या कि बाप रे बाप घर बैठे बैठे ही पैसा कमाता है। ऐसा नहीं भाई, बहुत मेहनत करना पड़ता है और घर घर जाके आवाज़ लगाना पड़ता है। और ये भारी बैग और ये जो है ना, ये डेमो भी ले के साथ में घूमना पड़ता है, तब जाके होता है भाई। ये बड़ी तो अच्छी बात मेहनत करो आप।